من بني الرسول صلى الله عليه وسلم قتل فرمان خلیفہ سرکار حضور مفتی اعظم ہیں وہ خلیفہ حضور قطب مدینہ وخلیفہ حضور برہان ملت و احسن علماء و مجاہد ملت بین طریقت رہبر راہ شریعت امانت اعلی حضرت پیکر زہد تقوی عامل شریعت استاد القراء استاد الشعراء میرے والد ماجد حضرت علامہ الحاج الشاب قاری محمد امانت رسول صاحب طبلہ مدد اللہ العالی اور دوسری جانب خطیب اہل سنت حضرت علامہ مولانا محمد غلام نبی صاحب طبلہ رامپوری اور دیگر رونق اسٹیج علماء کرام حفاظ کرام قراء کرام نعت خوان اسلام اور دیگر عزیزان ملت اسلامیہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ الحمد لله الهادي والصلاة والسلام على من قال أنا خاتم النبيين لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمير المتين المبين المعين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين عزيزان من ملت الإسلامية ایک بچ کر دو منٹ ہو چکے ہیں اور ابھی بہت ہی مفسر خطاب اور بہت اچھے لب و لہجے میں حضرت علامہ غلام نبی صاحب قبلہ مدد اللہ العالی سے ہم اور سماعت فرمایا اللہ عز و جل ان کی اور ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے اور حضرت حافظ و قاری محمد نیاز احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بے حساب مغفرت فرمائے عزیزان ملت اسلامیہ میں یہ عرض کرتا ہوا چلوں کہ نعت نبی یہ صرف نظم میں نہیں ہوتی بات سمجھ میں آ رہی ہے حضور کی مدح سرائی نثر میں بھی ہوتی ہے الفاظ کی بندش سے بھی ہوتی ہے بغیر الفاظ کی بندش کے بھی ہوتی ہے اور نعت تو حضور کی وہ بھی پڑھتا ہے جس کو بولنا نہیں ہے اور اس کی نعت کو صرف سرور کائنات سماعت فرمایا کرتے کچھ نہ کہتے ہوئے کیونکہ مجھ کو پش بھی کیا گیا اور کافی کہا بھی گیا انشاءاللہ میں چند اشعار نعت پاک کے بھی آپ حضرات کو سناؤں گا لیکن امت مسلمہ کا جو فائدہ واضح و نصیحت سے ہو سکتا ہے وہ نعت رسول سے نہیں ہو سکتا ہاں نعتوں سے بھی ہو سکتا ہے پڑھے آپ اعلیٰ حضرت کا کلام پڑھے سرکار مفتی اعظم ہند کا کلام پڑھے حضور حجت الاسلام کا کلام آج الحمدللہ ہم عرس حامدی بھی منا رہے ہیں اس محفل میں چار چاند لگے ہوئے ہیں آج عرس حجت الاسلام شہزادہ اعلیٰ حضرت حضرت علامہ مولانا حامد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن کا بھی عرس شریف بریلی شریف میں منایا جا رہا ہے ہم بھی اس میں شرکت شیر پور کے اس اجلاس سے کر رہے ہیں اللہ عز و جل شہزادہ اعلی حضرت کا صدقے حافظ صاحب کی بے حساب مغفرت فرمائے نواحی دین کو صبر جمیل عطا فرمائے عزیزان ملت اسلامیہ ایک کثیر تعداد میں یہاں پر لوگ جمع ہیں اسٹیج پر بھی علماء قراء حفاظ کی ایک کثیر تعداد موجود ہے اور یہ حافظ صاحب علیہ الرحمہ کی مغفرت کی دلیل بھی ہے کہ آج اس کثرت سے ان کے ایصال ثواب کے لیے ہم لوگ یہاں پر اکٹھا ہوئے ہیں عزیزان ملت اسلامیہ میں یہ عرض کرتا ہوا چلوں بغیر کسی تمہید کے کہ ہم ہمارے یہاں چاہے غم کی محفل ہو چاہے خوشی کی محفل ہو اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے حضرات
رسول پاک کی محفل کو سجا دیا تھا. سبحان اللہ. اب آپ نے بے سرا کر دیا. عزیزان ملت اسلامیہ, میں جو کہہ رہا ہوں آپ اس کو سن رہے ہیں, ایک بہت اچھا خطاب ہو چکا ہے, اس کے بعد خطاب کرنا ہی مناسب نہیں, لیکن وقت کو دیکھتے ہوئے اور سفر کی تاخیر اور حضرت کی علالت کے بعد ان حضرات کی دعوت کو قبول کرتے ہوئے چند منٹ آپ حضرات کے روبرو رہنا یہ نہایت ہی ضروری ہے. عزیزان ملت اسلامیہ, سب سے پہلے درود پاک کا نذرانہ پیش کروں گا. میں یہ عرض کر رہا ہوں کوئی محفل ہو, چاہے وہ خوشی کی محفل ہو یا وہ غم کی محفل ہو, ہم لوگ الحمدللہ سرور کائنات کی محفل کو سجا لیا کرتے ہیں. بے شک. اور اس محفل کے سجانے کی برکت سے ہوتا کیا ہے؟ اگر غم ہوتا ہے تو غم خوشیوں میں تبدیل ہو جاتا ہے, اور خوشی میں کرتے ہیں تو خوشیوں میں اضافہ ہوتا ہے. میں اپنے گفتگو کا آغاز حضرت امام اسطلانی رحمت اللہ علیہ کے جملوں سے کروں, اور یہ سرکار کی نعت بھی ہے, سرکار کی مدح سرائی بھی ہے, سرکار کی عزت و عظمت بھی ہے, اور سرکار کی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کا بھی اس جملے سے پتہ لگے گا. عزیزان ملت اسلامیہ, اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا خان فاطمہ بریلوی علیہ رحمہ فرماتے ہیں, سب سے اعلیٰ و اعلیٰ ہمارا نبی, سب سے بالا و بالا ہمارا نبی, کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی. اور کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. حضرت امام اسطلانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کبھی کسی کی شان کو تقابل میں سمجھا جاتا ہے, کبھی کسی کی شان کو تقابل میں سمجھا جاتا ہے, وزن کے اعتبار سے سمجھا جاتا ہے, مقابلے کی حیثیت سے سمجھا جاتا ہے. آپ فرماتے ہیں لو فزنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ آمینہ کے لال نبیوں کے تاجدار کا اگر تقابل کرنا ہو تو ایک ترازو کو رکھا جائے, اور ایک ترازو کے ایک پلڑے پر ساتوں آسمانوں کو رکھا جائے. اہل اسٹیج سے بھرپور توجہ چاہوں گا, اور اہل اسٹیج کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ یہ حضرات بھی سبحان اللہ ماشاء اللہ کی صدایں بلند فرمائیں. سبحان اللہ. تحریر فرمایا ہے کہ جب عوام, جب علماء مکروہ کریں گے, مکروہ کا ارتکاب کریں گے تو عوام ناجائز فعل کریں گے. بے شک. اگر علماء ناجائز کام کریں گے تو عوام حرام کام کرے گی. امام فرماتے ہیں اگر علماء حرام کام کریں گے تو عوام کفر کے قریب ہو جائے گی. سبحان اللہ. لہذا علماء کو مکروہ تنزیہ و تحریمی سے بچنا ہی لازم. سبحان اللہ. امام اہل سنت فرماتے ہیں, اب میں اس سے استدلال کرتے ہوئے یہ کہہ رہا ہوں, میری کوئی اوقات نہیں, کہ اگر علماء سبحان اللہ کے گجرے سجائیں گے تو عوام انشاءاللہ سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. بے شک. سبحان اللہ. عزیزان ملت اسلامیہ, امام قسطلانی فرماتے ہیں کہ لو فزنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ سرکار کا جب تقابل کرنا ہو تو ایک پلڑا, ایک ترازو رکھا جائے, اسے ایک ترازو کے ایک پلڑے پر ساتوں آسمانوں کو رکھ دیا جائے, اسی ایک پلڑے پر ساتوں زمینوں کو رکھ دیا جائے. توجہ ہے, اسی ایک پلڑے پر ساتوں زمینوں کو رکھ دیا جائے, آسمان کے تمام نوری فرشتوں کو بھی رکھ دیا جائے. سبحان اللہ. آپ کے کہیں سبحان اللہ. سبحان اللہ. اسی ایک پلڑے پر خدا کا عرش بھی رکھ دیا, کیا رکھ دیا جائے؟ خدا کا عرش بھی رکھ دیا جائے. کیا رہ گیا؟ ایک پلڑے پر ساتوں آسمان, ساتوں زمینیں, اللہ کے تمام ملائکہ, اسی پر اللہ عز و جل کا عرش بھی رکھ دیا جائے. آگے فرماتے ہیں کہ اسی پر جنت, اسی پر دوزخ, اسی پر لوح, اسی پر کرسی, اسی پر قلم کو رکھ دیا. سبحان اللہ. آگے فرماتے ہیں کہ اسی ایک پلے پر 124,000 کم و بیش انبیاء و مرسلین الزام کو رکھ دیا جائے, اسی ایک پلے پر کل کائنات کو رکھ دیا جائے, ایک پلڑے پر ساتوں زمینیں, ساتوں آسمان, اللہ کے تمام نوری ملائکہ, اللہ کے
तमाम अंबिया और रसूल और दूसरे पल्ले पर तने तनहा मुस्तफा की जात वाला को रखा जाए तो पल्ला मेरे नबी वाला भारी हो। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, तसल्लुके आला हजरत, जिंदाबाद नारे आला हजरत, अज़मत मुस्तफा, अज़मत मुस्तफा, खलीफे सरकार मुफ्ती आज़म मेहर, नारे तकबीर, नारे रिसालत। उलमा की तवज्जो, हमारे उलमा के अकाइद क्या है? आप हज़रात तवज्जो दें, हमारे असलाफ के अकाइद क्या है? हमारे बुजुर्गों के अकाइद क्या है? फरमाते हैं इमाम कस्तलानी कि एक पल्ले पर जरा अकीदा को देखें, एक पल्ले पर सातों आसमान, सातों जमीनें, अल्लाह की तमाम नूरी मखलूक, अल्लाह के तमाम अंबिया, खुद जन्नत और दोजख, अल्लाह की तमाम कायनात, कुल कायनात एक पल्ले पर रख दी जाए, दूसरे पर नबी मुकर्रम को रखा जाए तो पल्ला मेरे नबी वाला इज्जत, अजमत, वकार और कमाल के लिहाज से भारी हो जाएगा। मैं कहना चाहता हूँ कि जब तमाम अंबिया, तमाम मुरसलीन, तमाम औलिया, तमाम मलाइका, कुल कायनात मिलकर मेरे नबी जैसी नहीं हो सकती तो एक कमजोर जहन का मौल भी मेरे नबी जैसे नहीं। कुल कायनात मिलकर मेरे नबी का मौल तकबूल नहीं कर सकती तो ये उटंगा मौल भी मेरे नबी का तकबूल कहां से कर सकता। आला हजरत फरमाते हैं सबसे आला व आला हमारा नबी। आला हजरत के एक शेर में गहराई होती है। आला हजरत के शेर पर अगर बोलना शुरू किया जाए तो मैं इतनी फुसत नहीं कि इमाम के शेर की तशरीह मुकम्मल तौर पर कर दी जाए, लेकिन मैं इस मिसरा अव्वल को समझाने के लिए चंद बात बता दूं आपको। आला हजरत फरमाते हैं सबसे आला व आला हमारा नबी और मेरे मुताले के मुताबिक हदायत बख्शिश का जो सबसे आसान कलाम है उन आसान कलामों में दूसरे या तीसरे नंबर पर सबसे आला व आला हमारा नबी आते हैं। मेरे मुताले के मुताबिक आला हजरत फरमाते हैं सबसे आला व आला हमारा नबी। अब सुनिए, हजरत आदम से भी आला हमारा नबी, हजरत नूह से भी आला हमारा नबी, हजरत शीश से भी आला हमारा नबी, खलीलुल्लाह और ज़बीहुल्लाह से भी आला हमारा नबी, इस सब में तमाम आ जाते हैं। लेकिन हजरत बायज़ीद बुस्तानी रहमतुल्लाही अलैह फरमाते हैं कि जब एक आम मोमिन बंदे के मर्तबे की इंतहा होती है तो एक वली के मर्तबे की इब्तिदा होती है। सुभान अल्लाह। जब एक वली के मर्तबे की इंतहा होती है तो एक शहीद के मर्तबे की इब्तिदा होती है, और जब एक शहीद के मर्तबे की इंतहा होती है तो एक सिद्दीक के मर्तबे की इब्तिदा होती है, और जब एक सिद्दीक के मर्तबे की इंतहा होती है तो एक नबी के मर्तबे की इब्तिदा होती है, और जब एक नबी के मर्तबे की इंतहा होती है तो एक रसूल के मर्तबे की इब्तिदा होती है, और जब एक रसूल के मर्तबे की इंतहा होती है तो उलुल अज़्म जो अंबिया हैं उनके मर्तबे की इब्तिदा होती है, और जब इनके मर्तबे की इंतहा होती है तो सरवरे कायनात के मर्तबे की इब्तिदा होती है। आला हजरत फरमाते हैं सबसे आला व आला हमारा नबी, सबसे बाला व बाला हमारा नबी, जिसने टुकड़े किए हैं कमर के वो है नूरे वहदत का टुकड़ा हमारा। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आयत करीमा की तिलावत का शर्फ हासिल किया। अल्लाह फरमाता है अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, वो जिसने मौत और जिंदगी को पैदा किया इसलिए पैदा किया ताकि लोगों की जांच हो सके कि तुमने अच्छे आमाल किसने किए और बुरे आमाल किसने किए। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आयत करीमा की तशरीह और तौज़ीह और तंबीह की जाए तो इतना वक्त नहीं है, 11 बजे से पहले पहले मुझे अपनी गुफ्तगू और नाते पाक से फारिग होकर मिंबर पर बैठ जाना है। इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि 10 मिनट की गुफ्तगू आप हज़रात के सामने करूँ, और कोशिश करूंगा कि 5 मिनट के अंदर अपनी बात कह करके मैं गुजर जाऊँ, क्योंकि ना तमहीद का वक्त रहा ना आप हज़रात से ज़्यादा गुफ्तगू का वक्त रहा। बस जो वक्त है गनीमत समझे, और वक्त को गनीमत ही जानना चाहिए। एक अरबी का बहुत बड़ा मकूला है, इन्नल वक्त का सही फरीद जब यक्तरहु तक्दरका, तुम वक्त को काट दो बेशक वक्त तलवार की तरह है, अगर तुमने वक्त को नहीं काटा तो वक्त तुमको काटेगा। सुभान अल्लाह। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, 2020 गुजर गई, 2021 आ गई,
कुछ ना अहले बहुत खुशी मना रहे हैं, ये पता ही नहीं है मौत के करीब जा रहे हैं। अगर ये उलमा खुशी मनाए तो एक बात बनती है कि इन्हें अल्लाह और रसूल से कुर्ब की खुशी हो रही है, तुम और हम किस लिए खुशी मना रहे हैं? ये एक बहुत बड़ी बात है, ये अलग टॉपिक है। मैं ये कहना चाहूंगा अजीजान मिल्लत इस्लामिया, बस हदीस पाक की रोशनी में एक बात करता हुआ बहुत तेजी के साथ गुजर जाऊं। आज जिसको देखो दौलत के पीछे भाग रहा है, जिसको देखो माल के पीछे भाग रहा है, जिसको देखो कायनात में पैसे के पीछे भाग रहा है, क्या आपने याद किया कि ये दौलत, ये दौलत का नशा जिनको लेकर के डूब रहा है, ये दौलत वो दौलत है कि जिसने नमाज को भी छोड़वा दिया, जिसने कारोबार के जरिए नमाज को भी तर्क करवा दिया, रोजे को भी तर्क करवा दिया, अल्लाह के तमाम दीगर मसाइल को तर्क करवा दिया। लेकिन आपने कभी मुवाजना किया? आपने कभी फिक्र की? आपने कभी सोचा कि ये माल जो हम जमा कर रहे हैं क्या ये हमारे साथ कब्र में जाएगा? ये माल हमारे साथ हमारी कब्र में रह सकेगा या नहीं? तो सुनिए हदीस पाक का मफहूम है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि इंसान के तीन साथी हैं। एक साथी वो है जो कि मौत तक का साथी है, एक साथी वो है जो कब्र तक का साथी है, एक साथी वो है जो तमाम जिंदगी और तमाम उखरवी जिंदगी का साथी है, जो हमेशा हमेशा का साथी है। अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, ये पहला साथी कौन है? ये वो है जब इंसान का इंतकाल हो जाता है, जब इंसान की रूह कफ़से उन शरीर से परवास कर जाती है, जब इंसान मर जाता है, जब इंसान मौत के लुकमे को खा लेता है, तो सबसे पहले इंसान की जायदाद का इंतकाल हो जाता है, सबसे पहले इंसान के माल का इंतकाल हो जाता है, सबसे पहले इंसान की दौलत का इंतकाल हो जाता है। कभी गौर किया आपने कि जब इंसान मर जाता है तो उसके हाथ में कितनी ही कीमती घड़ी क्यों ना बनी हो, उसको उतार दिया जाता है। जब तख्ते हुस्न पर गस्सार निटालता है तो कितना ही ज़ेब-ए-तन लिबास कीमती किए हुए क्यों ना हो, कैंची से तराश दिया जाता है। अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, नाक में रुई लगा दी जाती है, ये बांध दिया जाता है, पैरों के अंगूठों को मिलाकर पट्टी से बांध दिया जाता है, गुस्लो कफनो कब्र की तैयारी हो रही होती है, मुनकर नकीर से मुलाकात का वक्त करीब आ गया होता है। अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, उसका नाम, ये नाम दो मिनट के अंदर फना हो जाता है, नेस्त नाबूद हो जाता है, खत्म हो जाता है। कितने ही बड़े सुल्तान का जनाजा क्यों ना हो, कितने ही बड़े बादशाह का जनाजा क्यों ना हो, कितने ही बड़े उलमा आलिम का जनाजा क्यों ना हो, लेकिन जब वो मर जाता है तो मरहूम जैसा छोटा सा नाम उस पर चस्पा कर दिया जाता है। यह है इंसान का पहला साथी जो कि मौत तक का साथी है। ये कब्र तक का साथी कौन है? अजीजान मिल्लत इस्लामिया, ये हमारे दोस्त अहबाब, ये अजीज वकारिब, ये रिश्तेदार, ये बेस्ट फ्रेंड, ये हमारे कब्र तक के साथी हैं। इनमें वो लोग भी हैं जो ये कहते हैं कि मैं तेरे बगैर जिंदगी बसर नहीं कर सकता, मैं तेरे बगैर मर जाऊंगा, मैं तेरे बगैर अपनी जिंदगी को गुजार नहीं सकता, तू रहेगा तो मेरी जिंदगी, तू नहीं तो मेरी जिंदगी नहीं। लेकिन तारीख ने बारहा इस चीज का मुशाहदा किया, तजुर्बा किया कि जब इंसान का इंतकाल हो जाता है तो ये जान देने वाला इंसान सबसे पहले उसके अजीज व अकारिब, उसके घर वाले, उसके रिश्तेदार उसको तख्ते गुस्ल पर लिटाल कर गुस्ल देते हैं, उसके बाद मनो मिट्टी तले कब्र में दफन करके ऊपर से मट्टी को डालकर अपने घर में वापस आ जाते हैं। यह मुख्तसर सी बात अजीजान मिल्लत इस्लामिया, वो तो दफन कर आए, अब कब्र का हाल तो मुर्दा जाने, लेकिन इसको क्या हुआ है, ये घर में आते ही खाना खाने में लग जाएगा, पानी पीने में लग जाएगा, चंद दिन गुजरेंगे, तीजा होगा, दसवां होगा, बीसवां होगा, तीसवां होगा, चालीसवां होगा, महाना की फातिहा, सालाना की फातिहा होगी, चंद वक्त ऐसे आएंगे, चंद दिन दुख होगा, चंद दिन अफसोस होगा, चंद दिन रोना होगा, चंद दिन दुख भरी जिंदगी गुजारना पड़ेगी, लेकिन उसके बाद ये तजुर्बा भी है, ये मुशाहदा भी है, ये आए दिन देखते भी रहते हैं क्या होता है, फिर अपनी जिंदगी में मसरूफ हो जाते हैं, फिर अपने कारोबार में मसरूफ हो जाते हैं, बाप अपनी दुकान को खोल लेता है, चंद दिन गुजरने के बाद माँ रोते रोते घर के कामों को अंजाम देने लगती है, बेटा अपने कारोबार में मसरूफ हो जाता है, ससुराल से आई हुई बेटी अपने दूसरे घर ससुराल में वापस चली जाती है, चंद दिन के बाद इसकी यादें खत्म होने लगती हैं,
है कि इसके नाम को भी दुनिया भूल जाती है। फिर एक जमाना गुजरता है, एक वक्त ऐसा आता है कि उसकी शक्ल भी जहन से खत्म हो जाती है। पता चला ना बाप काम में आया, ना माँ काम में आई, ना बीवी काम में आई, ना घर वाले काम में आए, ना दुनियादार काम में आए, किसी की मोहब्बत काम ना आई। बल्कि जिब्रील अमीन ने जनाब रहमतुल आलमीन से ये आज किया था कि आका अपनी उम्मत को ये पैगाम पहुंचा दे। जिब्रील अमीन ने कहा था या रसूल अल्लाह अलैक सलातु व सलाम इश मा शित फइन्नक मैत व अहबब मन शित फइन्नक मुफारिक इश मा शित फइन्नक मैत। जैसे चाहो जिंदगी गुजारो, जिस अंदाज से चाहो जिंदगी बसर करो, एक ना एक दिन तुमको मरना है। वो अहबब मन शित फइन्नक मुफारिक जिस तरह चाहो, जिससे चाहो मोहब्बत करो, जिससे चाहो प्यार करो, जिससे चाहो उल्फत रखो, लेकिन याद रखो एक ना एक दिन तुमको ये सब छोड़ना पड़ेगा। अजीजान मिल्लत इस्लामिया, ये दुनिया की एक वाहिद हकीकत है कि मौत से किसी को इनकार नहीं हो सकता। जब ये बात वाजे हो गई कि कोई काम नहीं आएगा, तो इससे पता चला मुनकर नकीर कब्र में आएंगे। मन रब्बुका मा दीनुका मा कुंत तक़ूलु फी शान हाज़ा रजुल, ये सवाल किए जाएंगे। बल्कि इमाम अहले सुन्नत ने फतावा शरीफ में लिखा है कि तीन सवाल तो मशहूर हैं, बेशुमार सवाल होंगे जिसका इल्म ना हमें है ना तुम्हें है। अल्लाहु अकबर। इससे पता चला कि काम कौन आएगा, काम किसकी मोहब्बत आएगी, जान देना किस पर काम आएगा, जान की बाजी लगाना किस पर काम आएगा। तो पता चला कि जब मुनकर नकीर तीसरा सवाल लेंगे और सरवरे कायनात का चेहरे अनवर दिखाया जाएगा, तो पता चला कि आका से अगर अदावत हुई तो मुस्तफा चेहरा फेर लेंगे, और आका से मोहब्बत हुई तो इमाम अहले सुन्नत ने हमको ये फिक्र अता फरमा दी कि कब्र में लहराएंगे ता हश्र चश्मे नूर के जलवा फरमा होगी जब तलहत रसूल। नारे तकबीर अल्लाह अकबर, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे रिसालत मसलके आला हजरत, फैजाने आला हजरत, तालीमाते आला हजरत, खलीफे हुजूर मुफ्ती आजम हिंद हजरत अल्लामा कारी अमानत रसूल साहब तिबला, नारे तकबीर नारे रिसालत। अजीजाने मिल्लत इस्लामिया, वक्त की किल्लत दामनगीर है, वक्त इजाजत नहीं देता कि लबकुशाई का इजाफा किया जाए। अजीजाने मिल्लत इस्लामिया, आखिरी बात सुन ले, इंसान के ये दो साथी, पहला साथी मौत तक का साथी, दूसरा साथी कब्र तक का साथी, तीसरा कौन है? ये हमेशा हमेशा हमारे साथ रहेगा, वो है इंसान के आमाल। अगर आमाल अच्छे हैं वो भी साथ जाएंगे, आमाल बुरे हैं वो भी साथ जाएंगे। अजीजान मिल्लत इस्लामिया, हम नहीं देखते रोजमर्रा हमारी नजरों के सामने से कभी हमारा भाई जा रहा है, कभी माँ जा रही है, कभी बेटी जा रही है, कभी बहू जा रही है, कभी लखते जिगर जा रहा है, कि हमको नहीं पता कि एक दिन हमारे लिए भी आएगा और हम भी कुल नफ्स दाइकतुल मौत की तफसीर बनेंगे। अजीजान मिल्लत इस्लामिया, सबको मरना है, सबको जाना है, लेकिन उस जिंदगी को बसर करते हुए जाएं जो मिशन मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको दिया है। आका ने फरमा दिया कि नमाज मेरी आंखों की ठंडक है, और कुछ हजरात ने तो क्योंकि नमाज का इतना जिक्र होता है, कुछ हजरात ने तो अपनी ज़हनियत बना ली है कि मस्जिद के खतीब जुमा की बारगाह में जाएंगे वो नमाज का जिक्र करेगा, उलमा की महफिल में जाएंगे वो भी नमाज के लिए कहेगा, उर्स में जाएंगे वहां भी नमाज के लिए कहेंगे। अरे ये तो कहते ही रहते हैं, नहीं हमारा काम है पहुंचाना, तुम्हारा काम है अमल करना या ना करना। हमारी गिरफ्त हो जाएगी कि तुम्हें इल्म था, तुमने क्यों नहीं बताया। और मैं बताऊं, तमाम अहादीस मुबारका को मिला लें और अल्लाह के कलाम को मिला लें तो तकरीबन कमो बेश 700 मर्तबा से जायद अल्लाह और उसके रसूल ने नमाज की तालीम सुभान। हम सबसे ज्यादा नमाज की तरफ से गाफिल हैं। मैं फिर कहूंगा कि जो हजरात बुढ़ापे का इंतजार करते हैं, तो मेरा वो तारीखी जुमला लिख लें, पहले के बच्चों को जवानी आती थी, फिर वो बच्चे जवान से बुढ़ापे की मंजिल में
थे, लेकिन मैं ये कहा करता हूँ कि आज का ये जमाना ऐसा नाजुक जमाना है कि बचपने को जवानी में असर नहीं आ रही। बच्चा जवानी की मंजिल में कदम नहीं बल्कि बुढ़ापे की मंजिल में कदम। मेरे इस जुमले को कोई गलत साबित कर दे तो मैं बेशुमार अकली और इल्मी दलाइल देने के लिए तैयार हूँ। आजकल के बच्चे और इस मोबाइल ने तो बड़ा बेड़ा बेड़ा कर रखा है, ये सब जानते हैं। ये हंसने की जरूरत नहीं, ये इबरत का मकाम है, ये फातिहा चहलुम है। भले हमारी आवाम ने इसको रस्मी तौर पर मनाना शुरू कर दिया है, फला जगह 13 है चलो, फला जगह 10वां है चलो, फला जगह 40वां है चलो, ठीक है बेहतर है। ये इबरत की जगह है, ये सिर्फ आने और जाने की जगह नहीं। अजीजाने मिल्लत इस्लामिया, तो इन शॉर्ट मैंने तीनों बात को, तीनों वाकयात को, हदीस करीमा हदीस तैयबा की इन तीनों बातों को आप हजरात के सामने रख दिया और वक्त इतना तजावुज हो चुका इन हजरात की बॉडी लैंग्वेज से भी लग रहा है कि अब आगे बोलना मुनासिब नहीं, और मुझको भी ये एहसास होना चाहिए कि आगे बोलना मुनासिब नहीं। फिर किसी वक्त इंशाअल्लाह अगर वक्त ने साथ दिया और जिंदगी ने साथ दिया तो जरूर इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल बोलने की जसारत करेंगे। अल्लाह अल्लाह अज़्ज़ा वजल हमारी और आप सबकी हाजिरी को कबूल फरमाए। इन हजरात का भी बहुत शुक्रिया, आप हजरात का भी बहुत शुक्रिया, और हर चीज का एक मकसद बनाए, बा मकसद जिंदगी गुजारेंगे इंशाअल्लाह यहाँ भी कामयाबी मिलेगी वहाँ भी कामयाबी मिलेगी। अपने बच्चों को इल्मे दीन की तरफ माइल करें और इल्मे दीन के साथ साथ उलूमे असलिया की तरफ भी माइल करें। अपने बच्चे को बेहतरीन इंग्लिश बोलना भी सिखाएं और बेहतरीन अरबी बोलना भी सिखाएं। अगर ये हमारी नौजवान नस्ल बेहतरीन अरबी और बेहतरीन अंग्रेजी में माहिर होगी तो इंशाअल्लाह इस्लाम का झंडा कभी नीचे नहीं आ पाएगा, और उसी एतबार से नायबे मुस्तफा बनकर हमारा ये बच्चा मुस्तफा के आलम को उठाएगा जिस शान से इमाम हुसैन ने मैदान में